छोड़िए, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लंबा सांस, छोड़ेंगे, लंबा सांस, छोड़ेंगे, लंबा सांस, छोड़ेंगे, एक बार और लंबा सांस, छोड़ेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे। ठीक है, चलिए लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस, छोड़ेंगे, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, मिला, लंबा सांस, छोड़ेंगे, सांस, छोड़ेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, चलिए। मुस्कान कुमारी, कहाँ से आए हैं? हाजीपुर से। ओके, क्या करते हैं आप? पढ़ाई करते हैं। और क्या क्या दिक्कत है आपको? और दिक्कत यहाँ बैक पेन है और गर्दन के पास सर्वाइकल पेन है। ओके, तो आपका यहाँ 4 दिन इलाज हुआ, अभी कैसा फील कर रहे हैं? बहुत ज़्यादा बेटर फील कर रहे हैं। आप कोई दिक्कत है? नहीं, अभी कोई दिक्कत नहीं है। ओके, तो वीडियो के माध्यम से क्या कहना चाहेंगे लोगों को? जिसको भी प्रॉब्लम है वो यहाँ आ सकते हैं, अच्छे से यहाँ पे इलाज होता है और दर्द एकदम यूं गायब भी हो जाता है। ओके, थैंक यू।